वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें, उसके साथ बेल आइकन को भी क्लिक करें नई नई वीडियो देखने के लिए। और दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और दोस्तों वीडियो को फुल देखें और शेयर करें। नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में स्वागत है। दोस्तों सेट टॉप बॉक्स कोई भी हो, MPG 4, उसको कैसे रिपेयर करें, उसमें कोई भी दिक्कत हो तो इस वीडियो को फुल देखें, आपको पता चल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब जो कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें। तो दोस्तों सभी सेट टॉप बॉक्स का जो कार्ड होता है सेम होता है। तो उसमें जो मेमोरी आईसी है वो निकाल रहा हूँ मैं, अभी दिखा देता हूँ आपको। तो दोस्तों अभी ये ध्यान से आपको आईसी निकालना है। इसके आसपास जो एसएमडी पार्ट लगे होते हैं, कई बार वो इधर उधर हवा के साथ उड़ जाते हैं और कई बार प्रिंट भी ख़राब हो जाता है पीसीबी बोर्ड का। तो ध्यान से अच्छे से इसको आईसी को निकालना है। इसमें जो आप सॉफ्टवेयर करते हैं वो डाटा होता है। तो दोस्तों इससे आप क्या कर सकते हैं, अगर आपका सेट टॉप बॉक्स रेड लाइट में हो, ग्रीन लाइट में हो, डिस्प्ले आपका जो है आधा आता हो आधा ना आता हो, रिमोट ना काम करता हो, और मशीन चिप एरर होता है जो वो ना आता हो, सेट टॉप बॉक्स में कोई भी दिक्कत हो सॉफ्टवेयर के संबंध में, तो आपको रिपेयर जो मैं वीडियो में आपको दिखा रहा हूँ इससे ही आपको रिपेयर करना है। इसका जो एक प्रोग्राम होता है, प्रोग्राम में मिलेगा दोस्तों, वो एक तो 5,000 रुपये का मिल जाता है और एक 500 रुपये का मिल जाता है। अगर किसी को चाहिए तो नीचे कमेंट कर दें, उसका लिंक मैं आपको दे दूँगा। वो ऑनलाइन आप घर बैठे इसको ऑर्डर कर सकते हैं। तो दोस्तों कोई भी सेट टॉप बॉक्स रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों आईसी ध्यान से निकालना है। अभी देख रहे हैं इसकी जो हीट है, अभी इसको हीट दे रहा हूँ दोस्तों ब्लोअर से। जो ये मोबाइल वाले होते हैं उनके पास ये आपको मिल जाएगा। इससे दोस्तों गर्म हवा निकलती है और वो आईसी का जो सोल्डर है वो गर्म हो जाता है और आईसी आप आसानी से निकाल सकते हैं। तो दोस्तों उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके मेरी दूसरी वीडियो देख लें। फिर आपका जो सेट टॉप बॉक्स है उसकी डंप फाइल कैसे बनानी है और उसको कैसे लैपटॉप में आप रख सकते हैं, तो वो जरूर कर लें काम, वरना आपको दिक्कत आ जाएगी। और वीडियो के नीचे आपको दोस्तों लिंक भी मिलेगा, इस पर आपको सॉफ्टवेयर सेट टॉप बॉक्स के कुछ मिल जाएंगे, मेरी साइट है जो। और उसके नीचे दोस्तों एक और साइट लिंक मिलेगा ऐप का। उससे दोस्तों आप अच्छी खासी बिटकॉइन कमा सकते हैं। जो बिटकॉइन एक की कीमत आज 5 लाख रुपए है, तो आप अच्छे से उसको कमा सकते हैं। उसकी वीडियो मैं आगे डालूंगा। तो दोस्तों आईसी निकाल रहा हूँ अभी मैं। तो जी दोस्तों आईसी ध्यान से निकालना है। आईसी निकालते समय कोई आपको जल्दबाजी नहीं करनी, वरना दिक्कत आ जाएगी आपको। तो आईसी मैंने निकाल लिया है दोस्तों। तो दोस्तों ये ई प्रोम आईसी होता है, इसको आप जैसे पेनड्राइव होती है वो भी ये रोम आईसी है। इसको आप खाली भी कर सकते हैं और भर भी सकते हैं, पर ये सीधा नहीं भरा जा सकता। इसके लिए आपको एक प्रोग्रामर होता है जो उसकी हेल्प लेनी पड़ती है। ये प्रोग्रामर रहा दोस्तों। ये महंगा है, अगर सस्ता चाहिए तो नीचे कमेंट कर दें, आपको मैं बता दूंगा, आपको लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी लैपटॉप में चलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर स्मार्ट आइडेंटिटी करना है आपने। तो दोस्तों कई बार इसमें दिक्कत आ जाती है, तो उसके लिए आपको ध्यान से इसको चेक करना है। तो मुझे समस्या आ रही है दोस्तों, तो अभी मैं आपको इसका जो वीडियो मैं काटूंगा नहीं, वीडियो एक साथ चल रही है। आप देखें वीडियो में मैंने कोई काट कर ऐड नहीं की एक्स्ट्रा, जो वीडियो है एक लेयर में ही चल रही है। तो दोस्तों इसकी जो बेस होती है, इसमें आपको आईसी की सेटिंग करनी पड़ती है। कई बार क्या होता है पिन टच नहीं होती। इसकी 8 पिन होती हैं, 8 पिनों में से एक आधी पिन रह जाती है, तो वो दिक्कत देती है। तो दोस्तों इससे आप एलसीडी का जो ये प्रोग्रामर आपको मैं लिंक चाहिए, कमेंट करके आप लिख सकते हैं। तो इससे आप कोई भी सेट टॉप बॉक्स हो, एलसीडी हो, कोई भी जिसमें ये 8 पिन ई प्रोम आईसी लगा होता है, उसमें आप डाटा निकाल सकते हैं और भर सकते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं, अब मैंने वीडियो काटी नहीं, बिल्कुल सीधी वीडियो चल रही है। और कौन कौन सी मुझे समस्या आ रही है वो भी इसमें आपको दिखाई पड़ रहा है आपको। तो ये इसने आईसी उठा लिया दोस्तों। इसका जो नंबर है 25Q32, ये 4 MB का। आप देखेंगे आपका जो सॉफ्टवेयर होता है, तो दोस्तों आपने क्या करना है, इसमें ओपन, पहले अपना जो आईसी देखना है अपने सॉफ्टवेयर कहाँ पर रखा हुआ है, और अपने ओपन करके उसको ओके कर देना है।
मैंने पहले भी दोस्तों बहुत सारी वीडियो डाली हुई है, आप उनसे भी आइडिया ले सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपने राइट कर देना है। राइट का मतलब जो आपका आईसी है उसमें आप डाटा रख रहे हैं, तो जो उस समय आप ये अरेंज भी करेगा, पहले वाला डाटा डिलीट कर देगा और बाद में नया डाटा इसमें फीड कर देगा। तो दोस्तों कई बार दिक्कत आ जाती है राइट एरर की। अभी इसमें खाली कर रहा हूँ, इसको अरेंज कर रहा हूँ। तो दोस्तों कई बार क्या होता है, ये प्रोग्रामर में दिक्कत आ सकती है, आपके आईसी में दिक्कत आ सकती है। तो आप क्या करें, पहले उसमें कोई भी डाटा डाल दें। तो अगर आपने बैकअप लेना हो तो रीड करना पड़ेगा आपको, उस समय आपको कोई डाटा नहीं डालना। अगर आपको कोई होता है अभी रेज नहीं हो रहा, तो आप पहले उसमें कोई डाटा उस पर डाल दें। अभी ओपन करूँगा मैं, जहाँ पर मेरा सॉफ्टवेयर पड़ा हुआ है देख सकते हैं, उसका इसको राइट। अभी कोई एरर नहीं आएगा, वीडियो आप ध्यान से देखेंगे अब तो पता चलेगा। नीचे मुझे एरर आ गया था, जो डाटा एरर रीड एरर, सॉरी राइट एरर आ गया था। फिर जो आपका लिखने आईसी लिख रहा हूँ, प्रोग्रामर कह रहा है, तो वो उसमें कोई दिक्कत आ गई थी। तो मैंने क्या किया, उसमें उसमें उसको अरेंज कर दिया पहले, बाद में उसमें आईसी डाल दिया और डाटा डाल दिया। अभी ये ओके हो चुका है। तो दोस्तों अभी इसमें देख सकते हैं डेट डन कर दिए, इसका मतलब आपका सॉफ्टवेयर हो चुका है। अभी इसमें मैंने आईसी निकालता हूँ और इस सेट टॉप बॉक्स में आपको आयरन से इसको सोल्डर कर कर चला कर दिखाऊंगा। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को क्लिक करके वीडियो लाइक करें और सोशल मीडिया फेसबुक व्हाट्सएप पर इसको शेयर कर दें, तो ये आपके दोस्तों को सेट टॉप बॉक्स डेड हो तो रिपेयर कर सकें। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आपको सभी वीडियो दिखी जाएंगी, उस पर आप एक एक वीडियो देख सकते हैं, आपके काम की वीडियो है। तो दोस्तों आईसी का जो पिन नंबर 1, उसका ध्यान रखना है आपने कि कैसे लगाना है। पहले उस पर कोई निशानी लगा लें, आईसी निकालने से पहले इस पर वैसे एक बिंदु लगा होता है, वो उसके जो पिन होती है देख सकते हैं, वो 1 नंबर होती है। अभी इसमें मैं पेस्ट लगा कर अच्छे से इसको सोल्डरिंग आयरन से सोल्डरिंग करूँगा। तो दोस्तों कोई भी सेट टॉप बॉक्स हो, सेम कार्ड है सभी के, सॉफ्टवेयर में थोड़ा मोटा फ़र्क होता है, पर कार्ड सभी के सेम है। सभी में जो दिक्कत आती है सेम आती है, और सेम ही इसका जो रिपेयर करने का तरीका है, मतलब प्रोसीजर है, वो सेम है सभी का। तो इसको ध्यान से आपने सोल्डर करना है, कोई पिन शॉर्ट ना हो और कोई रह ना जाए। तो नहीं सेट टॉप बॉक्स आपका चलेगा नहीं, और ये दिक्कत दिखाएगा सॉफ्टवेयर की। ध्यान से आपको सेटिंग कर कर, अगर आप ध्यान से काम करेंगे तो आपको सिर्फ 10 से 15 मिनट का काम है आपका, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता, 10 से 15 मिनट आपके लगेंगे। और आपका सेट टॉप बॉक्स कोई भी दिक्कत हो, रेड लाइट हो, मशीन चिप आईडी एरर दिखाता हो, सेट मीनू अच्छा ना आता हो, मीनू में दिक्कत हो, पूरा डिस्प्ले ना आता हो, और सेट टॉप बॉक्स में रिमोट ना काम करता हो, गलत सॉफ्टवेयर चढ़ गया हो, कोई भी दिक्कत हो, तो इससे आप इसको रिपेयर कर सकते हैं। जो सॉफ्टवेयर के संबंध में हो, रिस्टार्ट होता हो, काफ़ी दोस्तों दिक्कतें आती हैं सॉफ्टवेयर में, तो आप उसको रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों कई बार सिग्नल की प्रॉब्लम होती है, उस वो भी हो सकता है सॉफ्टवेयर के कारण कभी बार आ जाती है। तो आपको ये प्रोग्राम मंगाना है तो नीचे मुझे कमेंट कर दें, मैं आपको लिंक दे दूँगा। तो दोस्तों अभी इसे ध्यान से देख सकते हैं, पूरा ध्यान से ये काम करना होता है, वरना आपका सेट टॉप बॉक्स है जो प्रिंट होते हैं नीचे वो ख़राब हो जाते हैं। तो अभी ऐसी लग चुका है, तो इसमें मैंने डिस्प्ले का प्लग डाल दिया। अभी इसको मैं आपको चला कर दिखा रहा हूँ आपको। तो दोस्तों देख सकते हैं अभी मैंने पावर लगा दी इसमें। तो अभी इसका जो बूट है वो आ चुका है, ये ऑन हो चुका है दोस्तों। तो दोस्तों ये सेट टॉप बॉक्स बिल्कुल ओके हो चुका है। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें। ये देखें बिल्कुल इसका जो फ्रंट पैनल है वो भी काम कर रहा है। ये आईसी है दोस्तों, इसका ध्यान रखें, ये ईप्रोम होता है, इसको पावर ऑफ करके ही निकालना है, पावर ऑफ करके ही लगाना है।
तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें आगे वीडियो देखने के लिए। बेल आइकॉन को भी क्लिक कर दें। वीडियो शेयर इसके पेट्रोल से इसको साफ करें। और जो अब आपने पेस्ट यूज की है कई बार वो दिक्कत देने लग जाती है। तो दोस्तों अभी इसका यूएसबी प्लग डाल देता हूँ मैं, और इसको मैं बंद कर तो दोस्तों धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को क्लिक